इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं। दोस्तों, सर्दी खांसी और जुकाम के बाद शरीर में बलगम बनने की समस्या काफ़ी समय तक बनी रहती है। वहीं कभी कभी बलगम की समस्या इतनी पुरानी हो जाती है कि ये इकट्ठा होकर सीने में जम जाता है। यदि आपको या आपके बच्चों को इस तरह की परेशानी आ रही है तो आप इन निम्न बातों का ध्यान रखें। दूध और दूध से बनी चीज़ों का सेवन ना करें। धूल, धुआं व प्रदूषण से बचें। चिकनाई वाली चीज़ें जैसे कि घी, मक्खन, तेल का प्रयोग ना करें। रोएदार पालतू पशुओं से दूर रहें। खट्टी व ठंडी चीज़ों को अधिक ना खाएं। मांस व मांस से बनी चीज़ों से परहेज करें। ज़्यादा तला भुना व चिकनाई युक्त खाना न खाएं। ऐसे खाद्य पदार्थों से बचें जिनसे एलर्जी होने की संभावना हो। धूम्रपान न करें। ये सभी बातों को अगर ध्यान में रखते हैं तो आप बलगम की समस्या से जल्द छुटकारा पा सकते हैं।